अमेरिका के ईरान पर हमले के बाद खामनेई का गुस्सा 7वें आसमान पर चढ़ चुका है। कुछ ही घंटों में ईरान ने इजराइल पर एक दो नहीं बल्कि ताबड़तोड़ कई मिसाइलों से अटैक कर दिया। इजराइल में भयंकर तबाही मचाई, शहर के शहर खंडर में तब्दील कर दिए, बिल्डिंगें खाक हो गई तो मलबे का ढेर लग गया। ये ईरान की इजराइल पर भीषण बमबारी की सबसे नई तस्वीरें हैं। ईरान में बुशहर हवाई अड्डे के पास एक के बाद एक बमबारी की गई। धमाके के बाद बीच शहर में आसमान में धुएं का गुबार दिखाई दिया। इजराइल के रिशॉन लेजियन पर मिसाइल गिरी तो धरती कांप गई। अमेरिका की बमबारी के कुछ ही घंटों के बाद इजराइल पर बमों की बारिश शुरू हो गई। ईरान ने इजराइल की तरफ एक साथ ताबड़तोड़ मिसाइलें दाग दी। ईरान के निशाने पर सबसे पहले इजराइल की राजधानी तेल अवीव थी, जहां बैलिस्टिक मिसाइलों के खतरे के बाद सायरन बजने लगे। आसमान में ईरान की तरफ से दागी गई मिसाइलें साफ दिखाई दे रही थी। ईरानी मिसाइल के हमले में तेल अवीव के एक पूरे इलाके में बड़े पैमाने पर इमारतों को बर्बाद कर दिया।